Okay. Hey guys, good morning. This is Vijay Rathore here, and very thankful to all of you guys, and especially need your blessings and prayers, so that this fellow came to us having lower back pain, and today itself is going back to Gulf. So please pray for him, and especially thank to Pastor Chris Leon. कल गाली खाने को मिला हमको, सुना है ना? कैसे? लगा के चले गए थे। हाँ। वहाँ से मलेशिया से कमेंट आना शुरू हुए। वीडियो कहीं चल रहा है, हम नहीं खड़े हैं। ध्यान दिया नहीं। तो कल तो मैं यहाँ पे था ही नहीं, वो थी ना कल लेडीज पेशेंट थे, उन्होंने ही लगाई थी। നല്ല പേരോടെ ഈ ബാച്ചിലാണോ പഴയ അത്രയില്ല, ചെറുതായിട്ടുണ്ടോ ഇത് അതല്ല ഇത് ചെറുതായിട്ടുണ്ട് എത്ര പെർസെന്റ് അതാണ് ഇപ്പോൾ പി എസ് സിക്കകത്ത് വ്യത്യാസം വരുവാണ് നിങ്ങളെ ചെയ്യുമ്പോഴേ നിങ്ങൾ ഈ ചെറുതായിട്ട് സ്പേസ് ഇപ്പോൾ പി എസ് അറിയില്ല ഇതൊക്കെ അപ്പോൾ ഓക്കെ ഇതിലുണ്ട് ഇനി സൂക്ഷിക്കണം കേട്ടോ 100% ഓക്കെ സൂക്ഷിച്ചാൽ മതി അസറ്റാണ് പറ്റില്ല
डन चेक ओके ठीक है पक्का अब इसको बचाना आपका काम है ये सेट हो चुका जो टक हुआ है ना बस सही जगह पहुंच गया अभी क्योंकि एक बार भगवान की बनाई चीज डिस्टर्ब हो गई तो मैं क्या दुनिया का कोई भी डॉक्टर नहीं कर सकता क्योंकि वो इंसान है भगवान नहीं है अब ये जो गलत जुड़ गई है ना इससे अब इस चीज़ को पुल करेंगे तो जो आपका आर्किटेक्चर था एक टायर में हवा कम एक टायर में हवा जाए तो गड़बड़ होगा ना तो वो चीज़ हो चुका है बट उसको मैंने फिर लोकेट कर दिया है बस वहाँ पर सेट हो गया इसमें तीन चीज़ बिल्कुल नहीं करना है ठीक है इस हाथ से स्पेशली हाथ को तो बताएंगे तालीम करके ये नहीं करना है 2 वीक ठीक है ऐसे नहीं सोना है ऐसे लोग पत्थर फेंकते हैं ना ये बैडमिंटन खेलते हैं इस तरह काम नहीं करना है हैवी वेट नहीं लेना 2 वीक बाद में ठीक है एग्जाम्पल कड़ी से बात है ऐसे पड़ेगा पर्स वगैरह रखते समय निकालते समय सावधानी बरतें ये होने पहले भाई कैसे हो थोड़ा बहुत हो रहा था ना ये दिक्कत हो गया पूरा पेट फुल पेट है लंबी सांस लेके छोड़िए माशाल्लाह छोड़ दिया है खड़े ऐसा मेरे पास बॉडी पूरा लूटता है कभी सांस नहीं छोड़िए छोड़ दी जहाँ जहाँ ये शिफ्ट हो रहा है बस इसको वहीं पे बचा लेंगे तो आपकी प्रॉब्लम होगी बदल ठीक है साथ चेक करके देख लीजिए हाथ के ऊपर ठीक है लेटे से बस इसको आप अब मत करिए आप इसको नहीं करना बस अभी जो करना करें सीधा झुके साथ रखिए नहीं तो सीधा सीधा नहीं बस और तो नहीं आपका वेट होगा कम से कम तो 85-90 किलो मेरा वेट है 67 आप सोचिए मुझे कितना प्रेशर देना है यहाँ तक तो मिल गया यहाँ पे प्रेशर देना है ना मतलब कोई भी चाहता हूँ भूल जाता हूँ कि जीन्स वगैरह पहन के
एकदम शरीर ढीला छोड़िए सर। लंबी सांस लीजिए। छोड़ दिया आपने। लंबी सांस लीजिए, छोड़िए। दूसरे लिए। पीठ को पीछे टच करने की कोशिश कीजिए। हाँ, लंबी सांस लेके छोड़िए सर। लीजिए लंबी सांस, लेके छोड़िए। फिर से अगेन। हो गया। छोड़ दीजिए। ढीला, ढीला, ढीला। ढीला। बस थोड़ा सा लास्ट हो गया। दम जस्ट वेट। यस, गुड। बस हो गया। दम जस्ट छोड़ दीजिए। रिलैक्स। गुड। बहुत सही। पेन या दवाएंगे तो है। ये नहीं, दबाना भी नहीं होना चाहिए ना इसमें। ज़्यादा नहीं है ना, हल्का फुल्का है। इधर इधर नहीं है। ये यहाँ पे है ना? यहाँ नहीं है, बट ये है यहाँ पे है। ये पसीना पसीना हो गया। बहुत ज़्यादा इंटरनल फोर्स लगाना पड़ता है ना। जो लोग करते हैं, कुछ लोग हंसी बात लगती है कर रहे हैं करके। मैं इंटरनल उनका भी वीडियो में वो मैं हमेशा देखते रहता हूँ उनके लाइव जो होते हैं ना, मैं देखते रहता है। मैं कभी कभी कोशिश भी किया, जो यूँ करते हैं ना, मैं कभी कभी मैं हमारे साथ में जो इजिप्शियन काम करते हैं, उनको मैं जाके करते हैं। वो बोलते कभी जो दर्द होते हैं इसमें भी सीक्रेट है ना। सीक्रेट्स है, वो पता है। मैं बस ऐसे एकदम ढीला छोड़िएगा सर पैर, ठीक है? लो अम्मा अरे टकाक काटो ऊपर है सर। थोड़ा सा ऊपर होइए जी, ऊपर होइए। ये खत्म हो गया आपका, ठीक है? नहीं यार, है भी नहीं आज बस 4 अपॉइंटमेंट छोड़,
चारों एक साथ आप मलेशिया में किसे कोर्स किया? और एक सिंह साहब भी है ना आपके साथ? हाँ अंदर दिल्ली में दिल्ली में। मलेशिया में पास हुआ है यार 3000 लोगों में पास हुआ तब पहुंचे अच्छा उनका तो एग्जाम भी होता है? 3000 लोगों में पास किया तब पहुंचा है अच्छा ऐसे थोड़ी मिलेगा वो 14 साल का मेरा एक्सपीरियंस है न्यूरो का अच्छा उनका इंस्टीट्यूट में पढ़ाई करने के लिए एग्जाम भी होता है? एग्जाम होता है 40 लाख रुपए चाहिए 3.5 साल चाहिए लाइफ चल रहा थोड़ी दुनिया देखनी अम्मा चलिए सर उल्टा भी सर करिए बहुत टाइट नहीं है एकदम रिलैक्स होइए ठीक है लंबी सांस ले छोड़िए सर छोड़िए लंबी सांस लेके छोड़िएगा निकालिएगा हाँ निकालिए सांस निकालिए हेल्प हाँ लंबी सांस लीजिए हाँ छोड़ दीजिए वहीं यहाँ पे हाँ एकदम रिलैक्स होइए सर रिलैक्स है एकदम रिलैक्स यस ठीक है लूज होते इसको इधर ही रोक दे क्या? लंबी सांस लीजिए
छोड़ दीजिए. छोड़ दीजिए. ओके सीधा होइए. मैं दोबारा कुछ हाथ में ध्यान दूंगा. दोनों पैर मोड़िए. जी दोनों पैर मोड़िए. झाड़ू देंगे. चलिए आपको जन्नत का नजारा दिखाएं. पेट पे आओ. पेट पे आओ. पैर उठाइए दोनों. पैर उठाइए. पैर उठाइए. हाँ. हाँ, बैठिए. हाथ तल पे निकला. തൊണ്ട അങ്ങോട്ട് നിൽക്കുക. കുഴപ്പമില്ല. ഓക്കെ വാർച്ച വെക്കുക. 3 മാസം നീളത്തിൽ സോഫ്റ്റ്വെയർ എടുത്ത് നല്ല റിലാക്സ് ആക്കി വിടുക കേട്ടോ. agak natal വന്നോ. നല്ല റിലാക്സ് ആക്കി നല്ല 3 മാസം ശ്വാസം എടുത്ത് റിലാക്സ് ആക്കി വിടുക. जीवन തിരിച്ചു വരട്ടെ. നട്ടലെല്ലാം വന്നു കിട്ടിയായിരുന്നു. കറക്റ്റ്. നല്ല റിലാക്സ് ആക്കാം. റിലാക്സ് ആക്കാം. ഇനി പോകുമ്പോൾ രാത്രി വെയിറ്റ് ആരെടുക്കും? റിലാക്സ് ആകാൻ വേണ്ടി ജീവിതത്തിൽ പോകും. തിരിഞ്ഞിട്ട് നിൽക്കാം. തിരിഞ്ഞിട്ട് ജീവശീലത്തിൽ ഇനി ഫുൾ ജീവശീലത്തിൽ തിരിഞ്ഞിട്ട് എഴുന്നേക്കണം. അല്ലല്ല അങ്ങനെ കാരണം നമ്മൾ നട്ടൽ എങ്ങനെയുണ്ട് ഫ്രണ്ട് ബാക്ക് നമുക്ക് ലോക്കിംഗ് ഇല്ല. അതുകൊണ്ട് നമ്മൾ ഫ്രണ്ട് വലിയ വെച്ചത് സൈഡ് ലോക്കിംഗ് ഉണ്ട്. നമ്മുടെ നട്ടൽ തെറ്റി പോയി കിടക്കുമ്പോഴേ സാറിങ്ങനെ ഇരുന്ന് സൈഡ് ലൈൻ കിടന്ന് നടന്ന് നോക്കി താക്കി നോക്കും. നല്ല നെഞ്ചൊക്കെ ഫ്രീ ആയോ, ബോഡിക്ക് നല്ല റിലാക്സ് ആയോ, ഫ്രീ ആയോ. ഓക്കെ ഇനി ഇതിനെ സൂക്ഷിക്കുക കേട്ടോ. Hey guys, Vijay Rathore here. This is a fellow from I think Gulf, Dubai, and he is working over there. And today is my leave day. Although I just did it because today he is flying back to Gulf. So need your blessing and prayer, guys, so that he will get the better results. Thank you. Okay. Any other ones? Absolutely. I love you.